दोस्तों, ये लड़का जंगल में एक पेड़ को तोड़ रहा होता है। तभी पेड़ से बहुत सारे सांप इस लड़के के ऊपर गिर जाते हैं और उसे काट लेते हैं। तभी वो लड़का तुरंत डॉक्टर के पास जाता है। तो डॉक्टर इस लड़के का इलाज किस तरीके से करते हैं, चलिए जानते हैं। लेकिन उससे पहले, एक तरफ आईफोन हो और दूसरी तरफ माँ, तो आप किसे चूज करोगे? मेरी तरह माँ को प्यार करने वाले लाइक और सब्सक्राइब करेंगे। तो डॉक्टर पहले बड़े वाले सांप को निकाल लेते हैं और पीठ को पोंछ लेते हैं और एक स्प्रे की मदद से अंदर छिपे छोटे सांपों को निकाल लेते। फिर उन सभी छेदों को डॉक्टर टांचे लगा देते। फिर एक एनेस्थीसिया का इंजेक्शन लगा देते हैं और एक स्किन जलाने वाले लेजर को पीठ पर फिराकर स्किन को निकाला जाता है और एक आयुर्वेदिक दवाई को पीठ पर लगा देते। फिर 10 दिनों बाद लड़का ठीक हो जाता है।